गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। अभी मैं सो के उठा हूँ, सुबह के 7 बज रहे हैं और मैंने एक बहुत बड़ा काम छोड़ दिया 2-3 दिन पहले का, जो मेरे पापा ने मुझे दिया था। वो पुराने वाली गाड़ी का टायर फट गया है, तो उस टायर को नया लगवाना है। अब दुकानें ढूंढनी पड़ेंगी कहाँ लगता है। मैंने ये सब काम पहले तो किया नहीं है, अब मेरे लिए तो नया है। अब देखते हैं कहाँ बनता है। अब तो ब्रश व्रश करके नहा धो के जाऊँगा। उसके बाद टायर चेंज करवाने के बाद लाइब्रेरी भी जाना है। तो हाय गाइस, अभी हम घर का सारा काम ख़त्म कर लिए हैं। अब जा रहे हैं हम टायर चेंज कराने। तो देखिए आगे वीडियो में क्या होता है।